ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ଆମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବା, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଆମର ପୂର୍ବ କ୍ଲାସଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ କି ମେନୁବାର କ'ଣ ଅଟେ? ମେନୁବାର ରାଇଟରର ସବୁଠାରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାଗ ଅଟେ। ଏଥିରେ ଆମେ ସବୁ ପ୍ରକାର କାମ କରିପାରିଥାଉ, ଯେମିତିକି ଟେକ୍ସଟ ଗୁଡ଼ିକର ଫର୍ମାଟିଂ କରିବା, ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ିକୁ ମର୍ଜିଂ କରିବା ଏବଂ ଫାଇଲ ଗୁଡ଼ିକୁ ସେଭ୍ କରିବା ଇତ୍ୟାଦି। ମେନୁ ବାର୍ ଭିତରେ ଏହିସବୁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ରହିଛି। ଏହିସବୁ ହେଲା ଫାଇଲ, ଏଡିଟ୍, ଭ୍ୟୁ, ଇନସର୍ଟ, ଫର୍ମାଟ୍, ଟେବଲ୍, ଟୁଲ୍ସ, ୱିଣ୍ଡୋ ଏବଂ ହେଲ୍ପ। ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଅପସନ୍ ଭିତରେ ସବ୍ ମେନୁ ରହିଛି, ଯାହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ କୌଣସି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ତିଆରି କିମ୍ବା ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିବ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ କ'ଣ ଅଟେ? ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଗୋଟିଏ ସର୍ଟକଟ୍ ମାଧ୍ୟମ ଅଟେ, ଯାହାକୁ ଜଣେ ୟୁଜର୍ ତାହାର ଦରକାର ସମୟରେ ମେନୁ ବାର୍ ଭିତରେ ଥିବା ଆବଶ୍ୟକ ସବ୍ ମେନୁ ଗୁଡ଼ିକୁ ବାଛି ସେଠାରେ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିଥାଏ। ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ ବାର୍ କ'ଣ? ଆସ ପ୍ରଥମେ ଫର୍ମାଟିଂ କ'ଣ ଶିଖିବା। କୌଣସି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫର ୱାର୍ଡ଼ର ଷ୍ଟାଇଲ୍, ସାଇଜ୍ ଚେଞ୍ଜ, ୱାର୍ଡ଼ର କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ, ୱାର୍ଡ଼ କିମ୍ବା ଲାଇନ୍ର ତଳେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଦେବା ଏବଂ ୱାର୍ଡ଼କୁ ବୋଲ୍ଡ କରିବା, ଏହିସବୁ ଚେଞ୍ଜ ତୁମେ କୌଣସି ଲାଇନ୍ ଏବଂ ପାରାଗ୍ରାଫରେ କରିବାକୁ ଫର୍ମାଟିଂ କୁହାଯାଏ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ରୁଲର୍, ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍, ଡ୍ରଇଂ ବାର୍ ଏବଂ ଟେକ୍ସଟ ବାଉଣ୍ଡ୍ରିଜ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତାହାପରେ ଆମେ ପାରାଗ୍ରାଫ ଟାଇପ୍ କରିବା ଏବଂ ସବୁଠାରୁ ଶେଷରେ ଆମେ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ର କିଛି ଅପସନ୍, ଯେମିତିକି ଫଣ୍ଟ ନେମ୍, ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଇତ୍ୟାଦିର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ଆଗରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଚିତ୍ରକୁ ଦେଖ ଏବଂ କୁହ ଏହାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ। ଏହାକୁ ରୁଲର୍ କୁହାଯାଏ। ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ ରୁଲର୍ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ? ଆମେ ରୁଲର୍କୁ ଆମର ପେଜ୍ ସେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରୁ। ରୁଲର୍ ପେଜ୍ରେ ମାର୍ଜିନ୍ ଦେବାର କାମ କରିଥାଏ। ଆମେ ପେଜ୍ରେ ଆମ ପାରାଗ୍ରାଫ କେଉଁଠାରୁ ଲେଖିବାକୁ ଚାହିଁବା ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ରୁଲର୍ରେ ସେଟ୍ କରିପାରିବା। ରୁଲର୍ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଅଟେ, ହରାଇଜେଣ୍ଟାଲ୍ ଏବଂ ଭର୍ଟିକାଲ୍ ଅଟେ। ତୁମେ ଏହାକୁ ଦେଖିପାରିବ, ଏହା ସ୍କେଲ୍ ବାର୍ ଭଳି ଦେଖିବାକୁ ଅଟେ। ଆଗରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଚିତ୍ରକୁ ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍ କୁହାଯାଏ। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ କି ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍ କ'ଣ ଅଟେ? ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍ ରାଇଟର୍ ପେଜ୍ର ଷ୍ଟାଟସ୍ ବିଷୟରେ ବୁଝାଇଥାଏ, ଯେପରିକି ତୁମେ କାମ କରିଥିବା ଫାଇଲ୍ରେ କେତୋଟି ପେଜ୍ ଅଛି ଏବଂ ତୁମେ କେଉଁ ପେଜ୍ରେ କାମ କରୁଛ। ତାହା ସହିତ ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍ରେ ଜୁମ୍ ବକ୍ସ ମଧ୍ୟ ରହିଥାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଡ୍ରଇଂ ବାର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା ଏବଂ ଡ୍ରଇଂ ବାର୍ କ'ଣ ତାହା ମଧ୍ୟ ଜାଣିବା। ଡ୍ରଇଂ ବାର୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ବାର୍ର ତଳ ଭାଗରେ ରହିଥାଏ। ଏହା ଭିତରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଡ୍ରଇଂ ସେପ୍ ରହିଥାଏ। ଯେଉଁ ସେପ୍ ଗୁଡ଼ିକ ରହିଥାଏ ତାହା ହେଲା
सर्कल, रेक्टेंगल, बहुत प्रकार स्टार एवं फॉन्ट वर्क गैलरी इत्यादि। यही समस्त शेप गुड़ी को आमर आवश्यक अनुसार आमे बहुत काम पाई व्यवहार करी थाऊ। टेक्स्ट बाउंड्रीज कौन अटे? टेक्स्ट बाउंड्री आमको पाराग्राफर बाउंडरी भितरे टाइप करिवारे सहाय्य करी थाए। आमर पेज रे चारोटी बॉक्स गोटिए बाउंड्री रे आसी थाए, ताहाकु टेक्स्ट बाउंड्री कहा जाए। आगरे दिया जाइथिबा टेक्स्ट को देखो एवं तुम्हारो कंप्यूटर रे एहाकु टाइप करो। तापरे आमे समस्ते पाराग्राफ को किपरी फॉर्मेट करा जाए ताहा सिखिबा। तुम्हें समस्ते एही पाराग्राफ को टाइपिंग करिबा आरंभ करो। कौन तुम्हें जानिछो आमको कौनसे लाइन किंबा पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग करिबा पूर्वरु कौन करिया पई हेबो? आसो पाराग्राफ को फॉर्मेटिंग करिबा पूर्वरु कौन करिया पई हेबो ताहा सिखिबा। पाराग्राफ किंबा लाइन को फॉर्मेट करिबा पूर्वरु तुमको एहाको प्रथमे सिलेक्ट करिबा पई हेबो। तुमे तुमरो पाराग्राफ किंबा लाइन को तीनोटी माध्यम रे सिलेक्ट करि परिबो। कौन तुमे सही माध्यम गुड़ी को जानिछो कि? यदि आमको संपूर्ण लाइन किंबा संपूर्ण पेज जेउथिरे आमे टाइप करियोछु ताहा को सिलेक्ट करिया पई अछि, तेबे आमको कंट्रोल प्लस ए दबाइबा को हेबो, जहा द्वारा संपूर्ण लाइन किंबा पाराग्राफ सिलेक्ट होइ जिवो। जेते बेले एही लाइन किंबा पाराग्राफ सिलेक्ट होइ जिवो आमर टेक्स्ट जहा आमे सब टाइप करियोछु ताहा सब ब्लू कलर बॉक्स भितरे देखा जिवो, जहा द्वारा आमे जानि परिबा आमर टेक्स्ट सब सिलेक्ट होइ जैछि। एही वीडियो द्वारा आमे आमर पाराग्राफ किंबा लाइन को किपरी शॉर्टकट माध्यम द्वारा सिलेक्ट करा जाए ताहा सिखिबा। संपूर्ण लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई शॉर्टकट माध्यम होची कंट्रोल प्लस ए बटन। एहा करिवा पई प्रथमे तुमे तुमर बाम हातर गोटे आंगुली रे कंट्रोल बटन को दबाई रखो एवं तापरे ए बटन को दबाओ, जहा द्वारा तुमर संपूर्ण पाराग्राफ किंबा लाइन सिलेक्ट होई जिवो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एवं एहा को अनसिलेक्ट करिवा पई तुमे तुमर माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को पाराग्राफ भितरे जे कोनसी जगह रे गोटे थर क्लिक कले एहा अनसिलेक्ट होई जिवो। द्वितीय उपायटी हेउची टचपैड किंबा माउस द्वारा सिलेक्ट करिबा। एथि पई प्रथमे तुमर कर्सर को सही लाइन किंबा पाराग्राफ रो प्रथम किंबा शेष भाग रे रखिबा पई हेबो, जेउठारु आमको सिलेक्ट करिबा पई हेबो। ता परे गोटिया हातरे टचपैड किंबा माउस रो लेफ्ट बटन को दबाई रखी टेक्स्ट उपरे बामकु किंबा डाहाणकु टाणिया पई हेबो। तेबे जेमिति आमे टाणिबा आरंभ करिबा आमर पेज किंबा लाइन ब्लू कलर रे सिलेक्ट हेबा आरंभ होइ जिवो। एही वीडियो द्वारा आमे टचपैड किंबा माउस द्वारा आमर लाइन किंबा पाराग्राफ को किपरि सिलेक्ट करा जाए ताहा सिखिबा। एथि पई प्रथमे मने रखिबो कि तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर पेज रो केउं जगह रे अछि। वर्तमान तुमे देखि परिबो तुमर कर्सर टी लाइन रो शेष रे अछि, जेउं भली वीडियो रे देखि परुछ। एबे तुमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पे हेले माउस किंबा टचपैड रो बाम बटन को दबाई रखिबा को हेबो।
एवं ता परे एहाकु वीडियो रे देखा जेथियो भळी टाणिया पई हेबो प्रथमे बाम पट को टाणिया पई हेबो ता परे एहाकु ऊपर को टाणिया पई हेबो जेउ भळी वीडियो रे देखि परछो जहा द्वारा तुमरा पैराग्राफ टी संपूर्ण सिलेक्ट होई जिवो एवं एहाकु अनसिलेक्ट करिवा पई तुमे तुमरा माउस किंबा टच पैड रो बाम बटन को पैराग्राफ भितरे जे कोनसी जगह रे गोटिए थरो क्लिक कले एहा अनसिलेक्ट होई जिवो आ तृतीय उपायटी हेउची आमे अमर कीबोर्ड द्वारा लाइन किंबा पैराग्राफ को सिलेक्ट करि परिबा कीबोर्ड द्वारा सिलेक्ट करिया पई हेले कीबोर्ड रो शिफ्ट बटन को एवं एरो बटन रो व्यवहार करिवा पई होई थाए जेमिति कि तुमे समस्ते जानी छो कीबोर्ड रे चारोटी एरो की अछि ताहा हैला लेफ्ट एरो राइट एरो अप एरो एवं डाउन एरो की एवं एहारो व्यवहार केमिति करंती तुमे समस्ते जानी छो आसो एही वीडियो देखि आमे शिफ्ट एवं एरो की को व्यवहार करी आमे चाहुतिबा टेक्स्ट को किपरि सिलेक्ट करिबा ताहा सिखिबा एही वीडियो द्वारा आमे कीबोर्ड द्वारा आमर पैराग्राफ किंबा लाइन को किपरि सिलेक्ट करा जाय ताहा सिखिबा एथि पई शिफ्ट एवं एरो की को व्यवहार करी आमे आमर पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिबा एथि पई प्रथमे ध्यान देबो कि तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर कोउठारे अछि एबे जेउभळी तुमे वीडियो रे देखि पारुछ तुमरो कर्सर लाइन रो शेष रे अछि एबे पैराग्राफ को सिलेक्ट करिवा पई शिफ्ट बटन को गोटी हात रे दबाई रखो एवं लेफ्ट एरो की को अन्य हात रे दबाई ताको गोटी गोटी थरो दबाओ जेउभळी वीडियो रे देखा जाय छि एहा द्वारा तुमरो पैराग्राफ सिलेक्ट होइ जबा आरंभ करिवो एहा तुमे वीडियो रे देखि पारुछ जेउभळ तुमे वीडियो रे देखि पारुछ एही परि भाबरे एहा को सिलेक्ट करो एबे तुमे मने रखिबो जेते बळे तुमे एरो की को व्यवहार करूछ तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर पैराग्राफ रो जेउ जगह रे रहिछि ताहा को ध्यान देई तुमे चारोटी एरो की को व्यवहार करी अप डाउन लेफ्ट किंबा राइट एरो की को व्यवहार करी तुमे पैराग्राफ को सिलेक्ट करी परिबो एवं एहा को अनसिलेक्ट करिवा पई तुमे तुमरो माउस किंबा टच पैड रो बाम बटन को पैराग्राफ भितरे जे कोनसी जगह रे गोटिए थरो क्लिक कले एहा अनसिलेक्ट होई जिवो एबे तुमे सिखितिबा माध्यम रे प्रथम लाइन को सिलेक्ट करो एबे आमे टेक्स्ट को किपरि फॉर्मेट करा जाय ता सिखिबा आरंभ करिबा फॉर्मेटिंग करिबा अगरु प्रथमे तुमे देखिनियो कि तुमे लाइन को सिलेक्ट करिछो कि नाही तुमे जानिछ जे जदि तुमर टेक्स्ट रो पछरे ब्लू कलर देखा जाउची तेबे तुमर टेक्स्ट सिलेक्ट होईछि जदि तुमे पूरा लाइन किंबा पूरा पेज को सिलेक्ट करबा पई चाहुछ तेबे एथि पई कंट्रोल बटन को बाम हातरे दबाई रख एवं डाहाणा हातरे ए बटन को दबाओ तुमे देखि परिबो तुमरो संपूर्ण लाइन किंबा पैराग्राफ सिलेक्ट होई जैछि आमे प्रथमे लाइन रो स्टाइल को चेंज करिबा तेबे तुमको एही परि चेंज करिया पई फॉन्ट नेम रो ऑप्शन को जिबा को हेबो एबे एही वीडियो देखि आमे अमर पैराग्राफ किंबा लाइन रे थिबा फॉन्ट रो स्टाइल को किपरि चेंज करि परिबा ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमको पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिबा पई हेबो एथि पई प्रथमे गोटि हातरे कंट्रोल बटन को दबाई रखो एवं ता परे ए बटन को दबाओ एहा द्वारा तुमरो पैराग्राफ किंबा लाइन सिलेक्ट होई जिवो जेउ भळी वीडियो रे देखा जाय छी एबे
फॉन्ट रो नेम को चेंज करिया पई अर्थात फॉन्ट रो स्टाइल चेंज करिया पई तुम्हें फॉन्ट नेम ऑप्शन को जाई सेठारे थिबा एरो बटन को गोटिए थरो क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी सेठारे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार नाम रे फॉन्ट नेम गुड़ी को रही छी एथि मध्यरु तुम इच्छा अनुसार एहा को तुम्हें सिलेक्ट करि पारिबो जो भली स्टाइल तुम्हें करिया पई चाहुचो जदी तुम्हें अधिक ऑप्शन देखिया पई चाहुचो एठारे थिबा अप एरो की किंबा डाउन एरो की को व्यवहार करि पारिबो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी किंबा स्क्रॉल बार को व्यवहार मध्य करि पारिबो एवं तुम्हें चाहुतिबा स्टाइल को सिलेक्ट करले तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन किंबा पैराग्राफ रो फॉन्ट रो स्टाइल चेंज होई जाई छी जदी तुम मध्यरु कहा को फॉन्ट चेंज करिवारे किछि असुविधा हेउछि तेबे तुम्हें तुमरो शिक्षकों को पचारी पारिबो मने रखिबो जदी तुम्हें मने रखिबो जदी तुम्हें टेक्स्ट को सिलेक्ट करी ना तेबे तुम्हें फॉर्मेटिंग करि पारिबो नाही वर्तमान तुम्हें फॉन्ट साइज विषय रे सिखिबो जहा द्वारा तुम्हें टेक्स्ट रो साइज को बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो आसो एबे एही वीडियो द्वारा आमे आमर लाइन किंबा पैराग्राफ रे अक्षर गुड़ी को केमिति बड़ किंबा छोटो करि परिबा ता सिखिबा एबे एही वीडियो देखी आमे आमर पैराग्राफ किंबा लाइन रो फॉन्ट रो साइज परि बड़ किंबा छोटो करि परिबा ताहा सिखिबा एथि पई तुमको पैराग्राफ किंबा लाइन को प्रथमे सिलेक्ट करिवा पई हेबो सिलेक्ट करिवा पई तुमे शॉर्टकट कमांड व्यवहार करि परिबो कंट्रोल एवं ए जेउं भली वीडियो रे देखा जाई छी ता परे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को नै फॉन्ट साइज पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन मेनू को सिलेक्ट करो सेठारे तुम्हें विभिन्न प्रकार नंबर लेखा जाइथिबा साइज रो ऑप्शन देखि परिबो एवं तुम्हें स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तळ को करी तुम इच्छा अनुसार साइज रो ऑप्शन को सिलेक्ट करि परिबो एवं वीडियो रे देखाइथिया भली तुम्हें जते बळे गोटिए साइज ऑप्शन ऊपर को क्लिक करूछ तुम्हारा फॉन्ट साइज बड़ होई जीवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एवं जदि तुम्हें छोटो करिया पई चाहुछ सेई भली भाबरे छोटो साइज को सिलेक्ट करले तुम्हारा फॉन्ट रो साइज छोटो होई जीवो एबे छोटो करिया पई वीडियो रे देखा जाइथिया भली एही भली छोटो ऑप्शन ऊपर सिलेक्ट करो जहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो कि तुम्हारा फॉन्ट रो साइज छोटो होई जाई छी आगरे दिया जाई थिबा ऑप्शन द्वारा आमे आमर टेक्स्ट को किपरि बोल्ड करा जाय ता सिखिबा अन्य अर्थ रे बोल्ड ऑप्शन द्वारा आमे आमर लेखा गुड़ी को अधिक गाढ़ा किंबा मोटा करि परिथौ एबे आसो एही वीडियो को देखि सिखिबा एबे एही वीडियो देखी आमे आमर पैराग्राफ किंबा लाइन रो फॉन्ट को किपरि बोल्ड करि परिबा अर्थात गाढ़ा किंबा मोटा करि परिबा ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमको तुमर पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पई हेबो सिलेक्ट करिया पई कंट्रोल एवं ए बटन को दबाओ एहा द्वारा तुमर पैराग्राफ टी सिलेक्ट होई जिवो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी एहा परे तुमको फॉन्ट को बोल्ड करिया पई हेले वीडियो रे देखाई थिया पळी बी ऑप्शन को गटिए थरो सिलेक्ट करो जहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुमर फॉन्ट बोल्ड अर्थात गाढ़ा एवं मोटा होई जाई छी जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो।
एवं जदि एहाकु पुनर्बार पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तबे पुनर्बार सही बी ऑप्शन डी को क्लिक करिया पई हेबो एवं एहार शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस बी बटन एबे तुमे टेक्स्ट को इटालिक करिबा सिखिबो इटालिक मध्य गोटे फॉर्मेटिंग रो भाग अटे जहा द्वारा तुमे टेक्स्ट रो स्टाइल को चेंज करि परिबो इटालिक द्वारा तुमे सिलेक्ट करथिबा टेक्स्ट को बंका टाइप करि परिबो किंबा बंकेई परिबो एबे एही वीडियो देखी आमे आमर पैराग्राफ किंबा लाइन को किपरि इटालिक किंबा बंका करि परिबा ताहा सिखिबा एथिपई तुमको प्रथमे तुमर पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पई हेबो सिलेक्ट करिया पई कंट्रोल एवं ए बटन को दबाओ एहा द्वारा तुमर पैराग्राफ सिलेक्ट होई जिवो जेउ भळे तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एहा परे एहा को इटालिक करिया पई वीडियो रे देखाई थिया भळी आई ऑप्शन को गटिए थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुमर फॉन्ट गुडी को बंका अर्थात इटालिक होई जैछि जदि पुनर्बार एहा को पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहुछो तबे आउ थरे आई बटन डी को क्लिक करिया पई हेबो जहा द्वारा तुमर फॉन्ट पूर्व अवस्था को आसी जिवो एवं एथि पई शॉर्टकट कमांड हेउछि कंट्रोल प्लस आई बटन वर्तमान आमे टेक्स्ट को अंडरलाइन किपरि करा जाय ताहा सिखिबा अंडरलाइन रो अर्थ हेउछि तुमे तुमर टेक्स्ट रो तळे गोटिए गारो देई परिबो जहा को तुमे हाइलाइट करिया पई चाहुछो टेक्स्ट टाइप करिबा पूर्वरु एवं टाइप करिबा परे मध्य अंडरलाइन करि परिबो एबे एही वीडियो देखी आमे आमर पैराग्राफ किंबा लाइन को किपरि अंडरलाइन करि परिबा ताहा सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमको तुमर पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पई हेबो सिलेक्ट करिया पई कंट्रोल एवं ए बटन को दबाओ जहा द्वारा तुमर पैराग्राफ किंबा लाइन सिलेक्ट होई जिवो जेउ भोली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एबे एथिरे अंडरलाइन अर्थात तळे गारो देवा पई वीडियो रे देखा जितिया भोली निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को यू लेखा जाइथिबा ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक करो जेउ भोली वीडियो रे देखि पारुछो एहा द्वारा पैराग्राफ रे थिबा लाइन रो तळे अंडरलाइन अर्थात गारो आसी जिवो जेउ भोली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एवं जदि एहाकु पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहुछो तेबे सही यू ऑप्शन को आउ थरे क्लिक करिया पई हेबो जा द्वारा अंडरलाइन हटि जिवो जेउ भोली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एवं एहारो शॉर्टकट कमांड हेउची कंट्रोल प्लस यू बटन ध्यान रखिबो कि तुमे एही तीनोटी ऑप्शन जेमिति कि बोल्ड इटालिक अंडरलाइन रो व्यवहार टेक्स्ट को सिलेक्ट करिबा परे करि परिबो आउ जदि तुमे टेक्स्ट को टाइप करिबा पूर्वरु एही ऑप्शन रो व्यवहार करिबो तेबे तुमे जेउ फॉर्मेट ऑप्शन को बाछी थिबो सेही भली टाइप हेबो आमे आजिरो क्लास को एहिठारे शेष करिबा तेबे तुमे सबु तुमरो राइटर रो फाइल को क्लोज करि दियो जदि फाइल को क्लोज करिया पई किछि असुविधा हेउछि तेबे तुमे एही वीडियो को देखी क्लोज करो एबे आमे आमरो राइटर फाइल को किपरि क्लोज करा जाय एही वीडियो देखी सिखिबा एथि पई प्रथमे तुमे तुमरो कर्सर को क्रॉस भली देखा जाथियो बटन पाखो को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं एहा को क्लोज बटन कुहा जाय निजरो माउस किंबा टचपैड द्वारा एहा उपरे गोटिए थरो क्लिक करो तुम आगरे गोटे बॉक्स आसी जिवो जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछो सेथिरे तीनोटी ऑप्शन अछि सेव
डिस्कार्ड एवं कैंसल आज आमे आमर फाइल को सेव करिवा नहीं तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन उपरे गोटिए थर क्लिक कर यह द्वारा तुमर फाइल टी क्लोज हो जिवो एबे तुम्हें समस्ते तुमर कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद किंबा शटडाउन कर जदि कंप्यूटर को शटडाउन करिवारे किछि असुविधा हेउछि तबे एही वीडियो देखि सिखो एबे आमर सिस्टम को किपरि शटडाउन किंबा बंद करा जाए एही वीडियो देखि सिखिबा प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टार्ट बटन को आनी गोटे थर क्लिक कर जेउं भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे शटडाउन लेखा जाइथिबा जागा रे गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुमर कंप्यूटर शटडाउन होइ जिवो आजिरो क्लास रे तुम्हें समस्ते रूलर स्टेटस बार ड्रॉइंग बार एवं टेक्स्ट बाउंड्रीज विषय शिखिल तापरे पाराग्राफ टाइप करिलो आउ शेषरे फॉर्मेटिंग बार रो किछि ऑप्शन जेमिति कि फॉन्ट नेम फॉन्ट साइज बोल्ड इटालिक अंडरलाइन इत्यादि रो व्यवहार विषय रे सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।